हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑनलाइन बाज़ार। आज मैं आपके लिए लाया हूँ हेल्थ कार्ड से एक प्रोडक्ट। देखते हैं इसके अंदर क्या है। आपने वैसे वीडियो के थंबनेल पे तो पढ़ ही लिया होगा, तो चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों से इसका रिव्यू सुना है। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मुझे ऑफ़र में मिल गया। वैसे 1600 अराउंड का है, तो मुझे ये 1200 में ही मिल गया। तो मैंने एक साथ 2 ऑर्डर कर लिए। सब बता रहे हैं ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। खोल के देखते हैं कितना अच्छा प्रोडक्ट है। इससे पहले मैं तरुण गिल का BCAA यूज़ कर रहा था। उसके रिज़ल्ट मुझे कुछ इतने अच्छे नहीं लगे, बट इसका रिव्यू मैंने काफ़ी जनों से सुना है कि बहुत अच्छा है। लीजिए गाइस, हियर इज़ द प्रोडक्ट। ये देखिए, मैंने एक साथ 2 ऑर्डर किए हैं। देख सकते हैं हम, मसल ब्लेस का BCAA प्रो। गाइस देख सकते हैं आप, कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। ये देखिए, इसकी MRP अगर आप देख पाएँ तो 1999, लगभग 2000 का, पर मुझे 1200 में मिल गया। चलिए हम इसके इंग्रेडिएंट चेक कर लेते हैं। Recommended use: mix 1 hand-free scoop of 15 gram with 30 ml of water। चैनल से गाइस, इसे हम यूज़ कर सकते हैं अपने इंट्रा वर्कआउट में, ताकि हमारी मसल टिश्यूज़ को कोई नुकसान ना पहुंचा, वो फटाफट रिकवर हो जाए और हमारी गेन करने में हेल्प करे मसल्स को। गाइस BCAA में ये आप देख सकते हैं, इसका रेशो भी काफ़ी अच्छा है। वैसे नॉर्मल BCAAs में 2:1:1 का रेशो होना चाहिए, लेकिन जैसा कि इसमें मैंने पढ़ा था, ये देखिए आप, 7 ग्राम BCAA में इसका रेशो है 3.5:1.7:1.7, जो कि काफ़ी अच्छा रेशो माना जाता है मसल रिकवरी में। प्लस इसमें एडिड ग्लूटामाइन भी है, जो कि हमारी मसल रिकवरी में बहुत अच्छी हेल्प करेगा हमारी। देख सकते हैं आप, ये इसकी जेन्युइन ऑथेंटिकेशन सील, मसल ब्लेज ओरिजिनल, जैसा कि आप देख सकते हैं। स्पीड अप द रेट ऑफ मसल रिकवरी एंड मिनिमाइज कैटाबॉलिक स्टेज। कैटाबॉलिक स्टेज में ऐसा होता है कि हमारी बॉडी हमारी मसल्स को ही खाने लग जाती है। चलिए इसे खोल के देखते हैं क्या है इसके अंदर। गाइस, अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। ये देखिए, ये इसका SMS कोड 2158 और लॉग ऑन टू मसल ब्लेज, अगर आप इसको जेन्युइन चेक करना चाहते हैं कि ये जेन्युइन है या नहीं है। तो गाइस, ये है मसल ब्लेज का प्रो BCAA। अगर आप मंगाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगली वीडियो में मैं इसका रिज़ल्ट बताऊंगा आपको कैसा है। अभी तक जितना मैंने सुना है तो सब अच्छा ही बोल रहे हैं। बाकी गाइस, मैं आपको कोई झूठी सलाह नहीं दूंगा, मैं खुद यूज़ करूंगा इसे और बताऊंगा कि कैसा है। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ मेक श्योर सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज़ गाइस शेयर माई वीडियो। मेरा नया चैनल। थैंक यू गाइस।